वेलकम टू आशिया एंटरप्राइजेस। ह्यूज डिस्काउंट ईयर एंड सेल है। फ्लैट 55% ऑफ ऑन ऑनलाइन ऑनलाइन प्राइस में। ऑनलाइन प्राइस। ओके डिश वॉशर्स। ओके नॉर्मली प्राइसेस कैसा रहता है भैया? नॉर्मली इसका प्राइस है, आप ये वॉटर्स का डिश वॉशर है, 14 पीस का डिश वॉशर है, आपको एड्रेस 12,000 में मिलेगा। ओनली 12,000 ऑनलाइन 12,000 में। ऑनलाइन प्राइस इसका 26,000 28,000 प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है फ्लिपकार्ट पे। ओके 26,000 28,000 रहेगा। एड्रेस 12,000 मेरे पास। ओनली 12,000 12,000 इस रहेगा। पे भी मल्टी ब्रांड है, वर्लपूल है, मीडिया है, बॉश है, वोल्टास है, टेको है। ओके इसमें डिलीवरी ऑप्शन रहता हाँ है? भैया डिलीवरी ऑप्शन Delivery option भी है। डिलीवरी ऑप्शन रहेगा।